सर्विस नहीं करवाई थी, तो आज इसको फ़िलहाल सर्विस करवा के रहेंगे। हेलमेट भी लगाना पड़ेगा गाइस मेरे को। ले लिया नेट ऑन कर। हमारी नान आ गई है। नितिन ने स्टार्ट कर दिया प्याज से। भूख लगी बड़ी तेज। भूख लग रही है, सुबह से कुछ नहीं खाया। हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आई होप आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। गुड मॉर्निंग गाइस। जैसे कि मैं अपने महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर के दर्शन करके अपने दिल्ली आ गया था। आपने मेरे सारे व्लॉग देख लिए होंगे। लास्ट व्लॉग भी आ गया था मेरा काल भैरव का। तो फिलहाल गाइस आज का दिन क्या है, आज है 18 तारीख और आज फाइनली मैं रेडी हो चुका हूँ। अभी मेरे को जाना है अपनी, जो मैंने न्यू स्प्लेंडर ली थी ना गाड़ी, उसको सर्विस करवाने जाना है। पहली सर्विस तो नितिन करवाया था, दूसरी तो कैंसिल हो गई थी, करवा नहीं पाए थे, हम कहीं चले गए थे। अब तीसरी सर्विस हम करवाने जा रहे हैं। काफ़ी दिन हो गए, 4 महीने के आसपास या 3 महीने के आसपास हो चुके हैं। तो वहाँ पर पहले 2 घंटे 2.5 घंटे तो सर्विस में लग जाएंगे। अभी मैं सोच रहा हूँ अपना कैमरा वैमरा लेके चलता हूँ, क्योंकि वहाँ पर देखेंगे शूट वूट करवा लेंगे। नितिन की मैं कर दूँगा, वो मेरी कर देगा, और वहाँ पे कुछ खाएंगे पियेंगे। और बाहर का आपको मौसम दिखाऊंगा, क्योंकि काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है बाहर का। सो गाइस फिर निकलते हैं अपने, और अपना कैमरा वैमरा ले लेता हूँ पहले। सो गाइस मैंने कैमरा तो अपना निकाल लिया है, ये सेट वेट कर लिया है, और वहाँ पर देखते हैं अगर मौसम अच्छा होगा तो नितिन से फ़ोटो शूट करवाऊँगा 1-2 अपना जैसा भी है। और ये बड़े वाला लेंस भी लेके जा रहा हूँ, ये DSLR है ना बिलर वाला, तो ये लेंस भी ले लेते हैं अपना साथ में। इससे भी काफ़ी अच्छी फ़ोटो आती है। ये देखो, ये 250 वाला है mm का, कैनन का। खाली बैग वैग रख लेता हूँ अपना और निकलते हैं अब अपने। सभी हम घर से फ़िलहाल निकल चुके हैं अपने, और अभी टाइम हो गया है 11 बज गया है। 10 बजे का टाइम था, मगर आज थोड़ा लेट निकल रहे हैं अपने। पहुँचने वाले अपने एमपी के, यहाँ पर सर्विस की गाड़ी लेंगे, फिर अपने थोड़ा घूमेंगे अपने। एमपी से भी आगे है, एमपी से भी आगे, मधुबन चौक, एमपी के भी आगे है, मधुबन चौक पे। मधुबन चौक पे है। गाइस अभी देख सकते हो काफ़ी धूप हो रही है, मतलब मौसम सही है, ठंडा है अपना, चलती है नॉर्मली। अभी तो फिलहाल अपने एमपी के पहुँच गए भाई। यहाँ पे अब यहाँ से मधुबन चौक जाना है, थोड़ा टाइम लगेगा। फिर वहाँ पे अपनी ये बाइक देंगे सर्विस पे, और वो जोड़ा है उसके बाद हम यहाँ पे रिटर्न आना है, यहाँ पर कुछ खाएंगे अपने और थोड़ा बहुत चलते गाइस। तो गाइस हम वहीं पे आ गए जहाँ से हमने बाइक ली थी अपनी स्प्लेंडर। तो ये देख सकते हो, देखते हैं वो शॉप है, मैं दिखाऊँगा आपको। तो गाइस यहीं पे अपनी सर्विस होएगी, और काफ़ी भीड़ हो रही है भाई यहाँ पे। तो कल की गाड़ी है, हाँ टाइम लगेगा। चल डलवा दियो, और क्या जितना लगेगा देख लेंगे, नहीं तो घर निकल जाएंगे वहाँ से, क्या करेंगे। अब ये डलवाए थे गाइस यहीं पे, फिर अपने निकलते हैं। यहाँ पर सर्विस होती है, आप देख सकते हो। अभी हमारी बाइक में काफ़ी टाइम लगेगा। ये कितनी बार, ये दूसरी सर्विस हो रही है? ये पहली करवाई थी, दूसरी हो रही है, तीसरी हो रही है, दूसरी का चले गए थे कि वैसे करेंगे, तीसरी करवाना है। और गाइस देख सकते हो, सर्विस गई हमारी। हमारा 14वां नंबर है, 3:20 पे बता रहे भैया आप लेने आ जाना। और टाइम टेबल 5:30 की है इसकी। सुबह 9 बजे से शाम 5:30 बजे। हाँ, और अंदर होती है अपने। सो गाइस फाइनली हमने गाड़ी डाल दी है अपनी। भैया बता रहे 3:20 पे मतलब मिलेगी गाड़ी। तो फिलहाल अभी तो M2 पे थोड़ा घूम के कुछ खा के फ़ोटो शूट करवा के हम दोनों भाई घर चल जाएंगे। फिर नितिन आएगा शाम को 4:30 या 3:30 बजे के आसपास गाड़ी लेने। तो अभी फ़िलहाल 3:20 का टाइम बताया, 3:30 बजे तक आ जाना। 3:30 बजे तक का बताया। और हेलमेट देखो भाई, इसको ऐसे ही लेके जाना पड़ेगा मैं हेलमेट को। 5:30 बजे बंद हो जाता है। हाँ 5:30 बजे बंद हो जाता है। सेंटर सर्विस है। तो अब ये गाड़ी डलने वाली है 5 मिनट में। हम यहाँ से निकल रहे हैं अपने M2 के। तो चलते हैं M2 के अपने। 3:30 बजे नितिन आएगा लेने, और 2 हेलमेट ले घूम रहे हैं। बस M2 के आने वाला है। ये देखो भाई
M2 के अपना आने वाला है। पहले वहाँ पर देखते हैं कैसा मॉल है, क्योंकि छाया हो रही है, फ़ोटो शूट के लिए भी अच्छा है अपना। और भूख लग रही है, सुबह से अभी कुछ खा के नहीं निकले थे हम, तो वहाँ पे नान वान लगवाएंगे अपने शॉप से, देखते क्या क्या है वहाँ पे। तो बस आ गया, अपने चलते हैं गाइस। आ चुके हैं अपने M2 के, ये देख सकते हो सारे मॉल वॉल है। और हम दोनों भाई अपने हेलमेट लेके घूमना पड़ रहा है भाई, क्या करें, बाइक तो वहाँ पर रखी है, हैं हेलमेट लेके घूमना पड़ता है। अब ये देखो हम जाएंगे क्रोमा पे, वहाँ पर हमें प्रेस देखनी है, मतलब ऐसे भी खरीदनी नहीं है, थोड़ा टाइम पास करेंगे घूमते घूमते अपने, फिर कुछ खाएंगे। और मौसम देखो गाइस कितना अच्छा हो गया, यहाँ पर सारे मॉल है ये जितने भी है, मतलब अपने कैमरे लैपटॉप्स खरीदने के। और यहाँ पर हॉल भी है सुने, तो यहाँ पर क्रोमा पे चलते हैं गाइस। ये देखो ये दिख रहा है ना आपको, क्रोमा पे होके आते हैं अपने, चले अंदर, थोड़ा टाइम पास तो करें। हाँ। जाके में क्या करना है। और मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है, छाया छाया सारी जगह। इसके अंदर एंट्री करते हैं, देखते हैं। चल फिलहाल हम प्रेस देखने आए थे ये अपने क्रोमा में, यहाँ पर सब कुछ अवेलेबल है, ये देख सकते हो। मम्मी ने फ्रीज कौन सी, इनमें से लेके गई थी मम्मी नीचे को। नीचे वाले में से? हाँ ये 800-700 वाली है। वो तो ख़राब हो गई यार, ये वाली अच्छी लग रही है, ये वाली तो नहीं ठीक है, पर ये 32-37 गाइस देखो कितने प्यारे लग रहे हैं, एकदम मस्त हॉल के अंदर है। लेकिन टीवी के अंदर घुस जा तू, हैं टीवी के अंदर घुस जा। अच्छा लगे ना टीवी के अंदर ही। हाँ गाइस देखो काफ़ी अच्छी अच्छी है मशीनें, पर अभी हम ऐसे ही थोड़ा घूम रहे हैं यहीं पे अपने। मेरे को तो गाइस देखो पीछे देखो कितना प्यारा लग रहा है, ऐसा लग रहा है आग अपने निकल रही हो बाहर ही। 3D है ना ये पूरा, मतलब 4K है, 4K एकदम। तो गाइस गोप्रो कैमरा देख रहे हैं, सबसे अच्छी भाई को लेना है गोप्रो। गाइस GoPro लेके जरूर जाऊँगा यहाँ से, फिलहाल देख रहा हूँ उसमें क्या क्या हुआ है। गाइस अभी तो हम क्रोमा मॉल से बाहर आ गए हैं, GoPro देखा था काफ़ी अच्छा है, पर अभी नहीं, फिलहाल मैं बाद में लूँगा अपना GoPro। अभी तो भूख भूख लग रही है अभी, और मेरे को फ़ोन पे गिलास भी चढ़वाना अपना, पहले कुछ खा लेते अपने यहाँ पे। और काफ़ी मौसम अच्छा हो गया है अपना, तो कुछ खाते हैं पहले। इस नितिन देख रहा है कुछ खाने के लिए अपने लिए, दोनों भाई खाएंगे, सुबह से कुछ खाया नहीं है। नान लगवा भाई, प्लेन रोटी रोटी वोटी तो घर पे ही खा लेंगे, मुझे ही पता है। यहाँ पे काफ़ी बेस्ट मिलता है खाने के लिए स्वाद। और गाइस मौसम देख सकते हो कितना अच्छा हो रहा है अपना मौसम। अभी खा पी के फिर निकलेंगे अपने। नान नहीं है, रोटी है, वो वाली रोटी। हमारी नान आ गई है। नितिन ने स्टार्ट कर दिया प्याज से, भूख लगी बड़ी तेज, भूख लग रही है, सुबह से कुछ नहीं खाया, नाश्ता करके नहीं। तो अपने कुछ खाते हैं पहले यहाँ से, और फिर निकलेंगे अपने घर। गाइस फिलहाल अभी हमने नान वान खा लिया दोनों भाइयों ने, और बारिश चालू हो गई है यहाँ पर, तो नितिन तो दोपहर में ही आएगा। अभी हम दोनों यहीं से बैटरी रिक्शे में अपने करवा के निकल रहे हैं हम अपने घर। अब थोड़ा रेस्ट वेस्ट घर पे लेंगे आराम से, चलते अपने रिक्शा करवाते हैं इसे। तो गाइस फाइनली मैं अपने घर आ चुका हूँ, और जैसे कि आपने देखा था, क्योंकि हमने ना वहाँ पे गाड़ी रिक्शे में नहीं आए, हम पैदल आ गए थे दोनों भाई, थोड़ा घूमते घामते, और हमने बीच में रिक्शा कर लिया थोड़ा पास के लिए। और अभी तो गाड़ी के लिए काफ़ी टाइम है, 2-2.5 घंटे है, अभी टाइमिंग 1 बज चुका है, 1 के आसपास मैक्सिमम टाइम हो गया है। और क्या बोलते हैं, वहाँ पर तो हमने कुछ खा लिया था, घर पे आके भी अभी थोड़ा बहुत खाएंगे, कुछ बन रहा है अभी। और सो गाइस आपने देखा कि वहाँ मॉल में घूमे, और बाकी वो GoPro जो कैमरा था ना वो छोटे वाला, वो काफ़ी समय से मेरा ड्रीम है लेने का, पर लूँगा इस साल नहीं तो नेक्स्ट साल ज़रूर पक्का लूँगा वो वाला कैमरा। मैं 10 है 11 भी ले सकता हूँ, कुछ पता ही नहीं है। सो गाइस फाइनली अब थोड़ा आराम करते हैं, अपने कुछ खाएंगे पिएंगे और आराम करते हैं। आई होप आपको व्लॉग काफ़ी अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। फिलहाल गाइस मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए बाय बाय।